हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल लुक्स एंड फ्लेवर्स। सर्दी के मौसम में खांसी जुकाम होना एक आम प्रॉब्लम है और लगभग पूरी सर्दियां ये बना रहता है। इसके लिए हम बाहर की बहुत सारी मेडिसिन का इस्तेमाल करते हैं और कभी कभी ये मेडिसिन भी असर नहीं करती हैं, लेकिन कभी कभी जो काम मेडिसिन नहीं करती हैं वो घर की घरेलू दवाई कर देती हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए सर्दी खांसी से बचने की एक बहुत ही इफेक्टिव रेमेडी शेयर कर रही हूँ, जो कि आप बहुत ही इजीली बना सकते हैं और ये इतनी ज़्यादा असरदार है कि 2 से 3 बार लेने में ही आपको सर्दी खांसी में बहुत ही ज़्यादा आराम आ जाएगा। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जो कि बिल्कुल फ्री है। साथ ही बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करिएगा, जिससे मेरी आगे की वीडियोस के रेगुलर नोटिफिकेशन आपको जाते रहें। तो चलिए आज की रेमेडी स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, इस चाय को बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन में 1.5 कप पानी डालेंगे और उसको अच्छे तरीके से गर्म कर लेंगे। अब सबसे पहले हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच जीरा। जीरा सर्दी जुकाम को बहुत ही जल्दी दूर करता है। इसमें विटामिन ए और विटामिन सी होता है, जो कि हमारे इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है और सर्दी खांसी से लड़ने में बहुत ही ज़्यादा असरदार होता है। ये आपके सर्दी जुकाम से होने वाले सर दर्द को भी दूर करेगा और आपकी छाती में जमे कफ में भी बहुत ही ज्यादा आराम देगा। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा टुकड़ा सौंठ का। हमने सौंठ पाउडर का इस्तेमाल नहीं करना है। सौंठ के छोटे टुकड़े को थोड़ा सा कूट करके हम इसमें डालेंगे। सौंठ का इस्तेमाल सर्दी जुकाम में बहुत ही फायदेमंद साबित होता है। सौंठ में काफी विटामिन और प्रोटीन होते हैं, जो कि हमारे छाती में जमा कफ को बहुत ही जल्दी दूर करते हैं। इसके अलावा ये खांसी और जुकाम में भी बहुत ही ज्यादा आराम देता है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक छोटा टुकड़ा मुलेठी का। अगर आपकी खांसी बहुत ज्यादा बिगड़ गई है या फिर काफी लंबे समय से खांसी है तो मुलेठी से उसको भी दूर किया जा सकता है। खास करके ये सूखी खांसी में बहुत ही ज्यादा आराम देती है। आप मुलेठी की इस तरह से चाय भी पी सकते हैं, या फिर अगर आप चाय नहीं पीना चाहते तो सिर्फ मुलेठी को आप चूस सकते हैं। उससे भी आपको खांसी में बहुत ही ज़्यादा आराम मिलेगा। इसके बाद हम इसमें डालेंगे ये एक छोटा टुकड़ा पीपली यानी कि लौंग पेपर का। लौंग पेपर यानी कि पीपली खांसी जुकाम में बहुत ही ज़्यादा आराम होती है, बहुत ही ज़्यादा असरदार होती है। पीपली एक मसाला है जो कि आपको किसी भी ग्रोसरी शॉप पे इजीली मिल जाएगा। ये मसाला ज़्यादातर खांसी को ठीक करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। डेली आप 3 से 4 दिन तक अगर इस मसाले का इस्तेमाल करेंगे तो आपकी पुरानी से पुरानी खांसी, यहाँ तक कि अस्थमा में भी इससे बहुत ही ज्यादा आराम मिलता है। अब हम इसमें डालेंगे करीबन 10 से 12 काली मिर्च के दाने। काली मिर्च के दानों को हल्का सा कूट करके आपने इसमें मिला देना है। काली मिर्च गले के लिए बहुत ही ज्यादा अच्छी होती है। गले के दर्द, खराश और खांसी में बहुत ही ज्यादा आराम देती है। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके इसको हम 8 से 10 मिनट तक इसी तरह से लो फ्लेम पर पकाएंगे। इसको हमने बहुत ज़्यादा रिड्यूस नहीं करना है, कॉन्सेंट्रेट नहीं करना है। इसको बिल्कुल उसी तरह से बनाना है जिस तरह से हम चाय बनाते हैं। तो 8 से 10 मिनट के बाद जब ये अच्छे तरीके से बॉईल हो जाएगा तो हम गैस को ऑफ कर देंगे और इन सारी चीज़ों को छान लेंगे। इस तरह से मैंने इसको छान लिया है और ये हमारी चाय बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसमें 1 चम्मच शहद मिला लेंगे और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। आपको इस चाय को हल्का गर्म ही पीना है और दिन में 2 बार आप इसे आराम से ले सकते हैं। इसको पीने से आपको सर्दी, खांसी, जुकाम, गले में दर्द, खराश, छाती में जमा कफ, हर प्रॉब्लम से बहुत ही जल्दी छुटकारा मिल जाएगा। ये ड्रिंक आप बच्चों को भी दे सकते हैं, लेकिन बच्चों को आप 2 से 3 चम्मच ही इसके पिलाएं, ज़्यादा ना पिलाएं। दिन में 2-3 बार आप 2 से 3 चम्मच बच्चों को ये दे सकते हैं। इससे उनको सर्दी खांसी में आराम आ जाएगा। ये चाय इतनी असरदार है कि आप इसे 2 से 3 बार पिएंगे, आपको अपनी सर्दी, खांसी, बुखार, जुकाम और सर्दी खांसी के सभी सिम्टम्स में बहुत ही जल्दी आराम मिलेगा। ये बहुत ही ज्यादा असरदार तो है ही, इसके साथ साथ पीने में भी बहुत ही टेस्टी होती है। पूरी सर्दियां आप सर्दी खांसी से बचने के लिए इसको कंटिन्यू कर सकते हैं। इसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन बहुत ज्यादा मात्रा में इसे ना लीजिए क्योंकि ये काफी गर्म होती है। मैं उम्मीद करती हूँ आपको आज की मेरी वीडियो जरूर अच्छी लगी होगी, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो नीचे लाइक का बटन दबाइए और मेरी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए। मैं फिर से आपसे न्यू वीडियो के साथ मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय।